वाह, हेलीकॉप्टर! ये देखो हेलीकॉप्टर को भी हम लेके चलेंगे। चलो चलो चलो, बूम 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 बूम। ओ हो, यहाँ पे तो कितना सारा कार है। वाह, ये तो यहाँ तो कितना सारा बॉक्स है। ये देखो इस बॉक्स में क्या हो सकता है। अभी इस बॉक्स को ओपन करके देखेंगे। ये देखो स्पाइडरमैन। और देखो इस बॉक्स में क्या है। वाह, यहाँ तो ब्लू वाला कार है। चलो इस कार को भी अभी हम यहाँ से इस बॉक्स से निकाल कर देखते हैं। और देखो यहाँ पे तो वाह, बहुत बढ़िया। ये तो ही कितना ही खूबसूरत कार है। चलो इस वाले कार को यहाँ रखते हैं। और इसके सामने क्या है। वाह, ये तो रिमोट भी है। चलो इस ब्लू वाले कार को अभी चला कर देखेंगे। इसका बटन को ऑन करते हैं। और देखो इसका लाइट भी ऑन हो गया। ये देखो चलेगा अभी। वाह, ओहो हो, ये तो कितना ही खूबसूरत चल रहा है। और देखो ये तो चलता भी है। ओहो हो, ये तो कितना ही खूबसूरत कार है। और देखो यहाँ पे क्या है। वाह, ये तो क्या है। ये तो स्पाइडरमैन है। चलो स्पाइडरमैन, तुम यहाँ से बाहर आ जाओ। चलो आजा आजा, तू बाहर आजा। वाह, तू आजा, जल्दी से आजा। वाह, बहुत बढ़िया। ये तो इसके पास गन भी है। वाह, ये देखो इसका ऑन करेंगे हम अभी इसको और देखेंगे। ओहो, ये तो कितना ही खूबसूरत है। ये देखो, ये तो गोली मार रहा है इसके पास गन से। वाह, ये तो कितना ही खूबसूरत है। और देखो इस वाले बॉक्स में क्या हो सकता है। ओहो हो, इसमें तो गुड्डा लग रहा है हमें। चलो इसे बाहर निकाल के रखते हैं। उई, यहाँ पे तो क्या है। ये तो तू क्या कर रहा है अंदर। चलो तू बाहर आ जा, यहाँ आ जाके बैठो। और देखो इसके अंदर क्या है। वाह, इसमें तो एक हाथी है हरा कलर में। चलो इस हाथी को चालू कर देते हो। वाह, ये तो दौड़ते दौड़ते जा रहा है इधर से उधर। वाह, बहुत बढ़िया। और देखो इस बॉक्स में क्या हो सकता। यहाँ पे तो दो दो बच्चे बैठे हुए हैं। चलो तुम लोग बाहर आ जाओ कार्टून से और बाहर निकल के बैठो यहाँ पे। वाह, चलो तुम यहाँ बैठ जाओ और तुम यहाँ बैठ जाओ। वाह, ये तो बहुत ही खूबसूरत है। और देखो यहाँ पे क्या। वाह, इस वाले बॉक्स में भी और एक हाथी है ब्लू वाले। चलो इसे भी बाहर निकालते हैं और देखते हैं चला के इसको भी। चलो चलो यहाँ पे चला के देखते हैं। चलो तुम ऑन हो जाओ और देखेंगे अभी हम तुमको। वाह, बहुत बढ़िया। ये तो कितना ही खूबसूरत एलिफेंट है। और देखो यहाँ पे क्या हो सकता है। वाह, यहाँ पे तो ट्रेन है। ये तो कितना ही खूबसूरत ट्रेन है। चलो इस ट्रेन को अभी हम इस डब्बे से बाहर निकालते हैं। और आप लोग लाइक करके जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब। वाह, ये तो कितना ही खूबसूरत ट्रेन है। ये देखो 1 2 3। वाह, ये देखो बूम। वाह, ये तो चलने लगा। वाह, ये तो कितना ही खूबसूरत ट्रेन है। ट्रेन छिक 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 छिक, रेलगाड़ी छुक छुक छुक। वाह, ये तो कितना ही खूबसूरत है। और देखो यहाँ पे तो क्या है इस बॉक्स में। वाह, यहाँ पे क्या हो सकता है इस बॉक्स में। हो, यहाँ पे तो क्या है। वाह, ये तो मेंढक है। ये तो कितना ही खूबसूरत है। वाह, ये तो मेंढक चलता भी है। ये देखो चल रहा है। ओहो हो, ये तो चार, तुम इधर से चले जाओ। और देखो यहाँ पे क्या हो सकता है इस बॉक्स में। वाह, ये तो साइकिल है। चलो इस साइकिल को भी अभी हम चला के देखेंगे। वाह, चलो चलो जाओ, तुम यहाँ से चले जाओ। चलो इसका रस्सी को खींचते हैं और अभी चलेगा। वाह, ये तो कितना ही खूबसूरत साइकिल है। तो चलता भी अपने आप से। और देखो इस दोनों बॉक्स में क्या है। वाह, ये तो सुपरमैन वाला बॉक्स है। चलो इसे ओपन करके देखते हैं। वाह, यहाँ पे क्या हो सकता है। ओहो हो, यहाँ पे तो क्या है ये हरा कलर में। वाह, ये तो हल्क है। वाह, हल्क जी है। तुम यहाँ पे बैठो हल्क जी, तुम मदद करने वाले हो, तुम यहाँ पे बैठो। वाह, बहुत बढ़िया, बैठ जाओ। और देखते हैं देखो इस कितना गुस्सा में है। वाह, और देखते हैं इस वाले बॉक्स में क्या है। ओहो, यहाँ तो ब्लू वाले हल्क मैन है, सुपरमैन। चलो आप लोग जल्दी से लाइक करके जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। और देखो यहाँ पे क्या है, जल्दी से सब्सक्राइब। और देखो यहाँ पे तो सुपरमैन, तुम बाहर आ जाओ और यहाँ आके बैठो। वाह, ये तो कितना ही खूबसूरत है। चलो चलो यहाँ पे बैठो तुम। वाह, ये देखो इसका मुंह देखो। और देखो इसका भी मुंह देखो। या वाह, बहुत बढ़िया। और आप लोग लाइक करके जल्दी से